मिचेल स्वेप्सन, जो गजब का उन्होंने गेट डाला था जिसपे जॉर्डन सिल्क 0 पर स्टंप हुए थे। इस बार अक्रॉस द लाइन मारा है हवा में जरूर, लेकिन डीप में काफी गहराई मिली है और छक्का मिला है जो डेविस को। देखिए भाई SMD ये उठा रहे हैं हम। देखिए इसको पहले अच्छे से गला रहे हैं ट्रैक को। जब अच्छे से गल जाएगा तो उस पर देखिए इसको बैठा देंगे। देखिए बैठा दिए हैं उस पर, एकदम अच्छे से बैठा दिए हैं इसको। देखिए भाई सट गया, देखिए चिपक गया है। पेस्ट लगाएंगे, अच्छे से पेस्ट लगा देंगे, फिर पेन शोल्डर की मदद से अब इसको चिपकाएंगे अच्छे से। एकदम सफाई से काम कर रहे हैं भैया जी। एक भी ट्रैक एक दूसरे में शॉर्ट नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका चार्जर अच्छे से काम नहीं करेगा। अच्छे से ब्रश से साफ करके देख लेना है ट्रैक कहीं शॉर्ट ना हो। के लिए दूसरी सफलता। और इसी के साथ ब्रिस्बेन की आखिरी उम्मीद भी उतना रुक भी रहा है तो कभी कि नहीं। वापस लौटे एडन कर, जिन्हें रिटायर्ड होना पड़ा, लेकिन कोई दिलचस्पी सुपर नहीं मीटर वो ना है, शॉन एबट ने। मीटर सही है। जी और अब खत्म करने के लिए जॉनसन को चौथा ओवर भी सही है, इसके कप्तान ने दे दिया है। टीवी अंपायर शॉन क्रेग के पास गए जरूर थे, बट ऐसा ही देखने को मिला। पर ब्रिस्बेन हीट के गेंदबाज हैं इस पेस्ट से रंगा तुरंत पकड़ता है। इस मैच की बात करें तो देखता रहिए कहीं के देखिए धुआं कैसे फेंक रहा है, मतलब अच्छे से वर्क हो रहा है। मिड ऑफ अंदर था और इसका भरपूर फायदा उठाते हुए शॉन एबट ने अपने लिए एक चौका बटोरा। ये जैसे कि मैं कह रहा था, मेरे नाइस सही है भैया। देखिए एक ठो बर्बाद कर दिए हैं मिस्त्री साहब। अब इसको देखिए कबार रहे हैं, लग रहा है अब दूसरा पिन लगाएंगे। हो सकता है भाई हीटिंग ज़्यादा दे दिए हो, इस वजह से गल उल गया हो। देखिए इसी को फिर से लगाने का कोशिश कर रहे हैं हमारे मिस्त्री साहब, बार बार प्रयास कर रहे हैं। देखिए नट रखे हैं ढेर सारा, देखिए बढ़िया देखा, नट रखे हैं ढेर सारा, डबल शोल्डर से काम हो रहा है। देखिए शोल्डर 2 ठो रखे हैं, बहुत मशीनरी बहुत ज़्यादा है इनके पास। 4.10 देता कत देखिए भाई, उसमें 4.10 दे रहा है। देखिए ये देखिए बैटरी लग रहा है इसका ख़राब था, इस वजह से मिस्त्री साहब कब से परेशान थे। अभी दूसरा बैटरी लगाए हैं, देखिए चार्ज हो रहा है एकदम। आपको दिखा दे रहे हैं, घुमा के भी दिखाएंगे अभी वेरी हेड सक्सेसफुल पीछे की बैटरी चेंज किए हैं। देखिए पुराना वाला बैटरी है, देखिए पीछे नया आईटेल का बैटरी डाले हैं। होगा बस वीडियो फाइनल होगा। ये अच्छे से इसको बैठा लेना है। है कबड़िया है जो है। यहाँ के सिंबल कही रहे करके हो सका था भैया एकदम लाइव कर। शायद माइक का तार छोड़ दिया था, तो मिस्त्री साहब माइक का तार भी सही से जोड़ दे रहे हैं, क्योंकि मोबाइल बार बार नहीं खोलना चाहिए। देखिए अच्छे से वर्क कर रहे हैं।
माइक प्लस का प्लस पे लगा दिए। देखिए अभी माइक प्लस का वायर लगा दिए हैं, देखिए माइनस का लगा रहे हैं। लग रहा है मिस्त्री साहब के पास चिमटी नहीं है, चिमटी हो सकता है कहीं रखा गया होगा। बिना पेस्ट लगा रहे हैं, तो हर काम में चाइना बैन है फिर भी चाइना का यूज कर रहे हैं मिस्त्री साहब। कौन इनको समझाएगा। जो सुमनिया आग लगता है चाइना में फेंकाई। देखिए अब लगा रहे हैं, एकदम अच्छा से लग रहा है। चाइना काम लेकिन रहता है भाई। देखिए एक ही बार में पकड़ लिया, तुरंत लग गया। कब से परेशान थे बेचारे। बड़ी मजा आने वाला इलाका में। पता लग रहा कीपैड का टिक्की अच्छे से एकदम बैठा लेना है, बिंदी मिला के सब, नहीं तो कीपैड बराबर काम नहीं करेगा। इसको थोड़ा सा पोंछ देना है। देखिए कैसे पोंछ रहे हैं मिस्त्री साहब, अच्छे से एकदम वर्क कर रहे हैं ताकि कस्टमर खुश हो जाए। लगा लेना है। दो चार घंटा